नमस्कार, मैं हूं कंचन मिश्रा और आप देख रहे हैं क्राइम खुलासा न्यूज चैनल। आइए देश दुनिया की खबरों से आपको कराते हैं रूबरू। नमस्कार दोस्तों, क्राइम खुलासा न्यूज में आपका स्वागत है। इस वक्त की एक बड़ी खबर उत्तर प्रदेश के अंतर्गत जनपद बरेली के रेलवे स्टेशन बहेड़ी से आ रही है, जहां पर राजपाल सिंह पुत्र श्री उदय सिंह निवासी जोगी नवादा बरेली द्वारा क्राइम खुलासा टीम को बताया गया कि हम रेलवे स्टेशन पर पहुंचकर टिकट लेना चाहे, लेकिन न सरकारी टिकट खिड़की से टिकट नहीं दिया गया, बल्कि बताया गया कि जाकर के प्राइवेट टिकट ले लो। इस तरह से रेल विभाग के कर्मचारी बगैर काम किए ही वेतन लेना चाहिए। इसके अलावा अन्य तमाम बातें बताई गई। देखिए क्राइम खुलासा न्यूज के साथ उपसंपादक ब्रजेश शर्मा की रिपोर्ट। दादा जी, आप अपना नाम बताइए। मेरा नाम राजपाल है। आज़ाद हिंद फौज से मैं हूँ जी। नेता सुभाष चंद्र बोस का फॉलोवर हूँ। जय हिंद और जय सुभाष जी। हाँ। आप क्या कहना चाहते हो? मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं जब खिड़की विंडो पर गया तो उन्होंने टिकट नहीं कहाँ गए थे? यहाँ बहेड़ी में। बहेड़ी। हाँ, खिड़की अच्छा। पे गया तो टिकट नहीं दिया और नहीं प्राइवेट खिड़की से ले ली। अच्छा। हाँ, तो और टिकट देने के बाद ये रेलवे मंडल की जिम्मेदारी बनती है, जब टिकट दिया तो सीटें भी हों। पहले फट्टे टिकट थे तो चलो काउंटिंग नहीं होती थी। अब तो कंप्यूटर है। कंप्यूटर में ये पता लगता है कि हमारी ट्रेन में कितनी सीटें हैं और हमको कितनी सीटें पर सवारियों को टिकट देना चाहिए। जैसे रोडवेज में होता है, वो कहते हैं साहब सीट नहीं है, अगर खड़े चलो चलो तुम्हारी मर्जी हो, जाओ मत जाओ। मगर रेलवे में ऐसा क्यों होता है? अरे भाई, रेलवे में जब टिकट दिया है, कंप्यूटर से पता है कि इतनी सवारियां हैं और मैंने इतने टिकट ओवर क्यों दे दिए। अगर दे दिए तो उसमें बोगी जोड़ा, जनता की सेवा करें। जब पैसा लिया तो हमको सीट चाहिए नहीं चाहिए। तो ये भ्रष्टाचार है कि कोई काम नहीं करना चाहता, तनख्वाह। बताइए, जो ओरिजिनल खिड़की है जिस पर टिकट बाबू बैठा, उसने टिकट को मना कर दिया। तो ये मैंने प्राइवेट खिड़की को उन्होंने कहा प्राइवेट थे, तो ये प्राइवेट कंप्यूटर से टिकट लिया। तो क्या रेल विभाग द्वारा जो व्यवस्थाएं दी जाए जिससे आप संतुष्ट नहीं है? ना ना ना, कोई संतुष्ट नहीं। हर कर्मचारी कह रहा है कि मैं राजा हूँ, काम नहीं करूँगा, तनख्वाह चाहिए। और अगर कहीं दस्तखत चिड़िया की जरूरत तो नहीं, रिश्वत चाहिए। बिगर रिश्वत के भारत में कोई काम हो नहीं रहा। जी। हाँ, मैं पूछ रहा हूँ, जब रेल में हम खड़े आए तो वो रेल कर्मचारी कह रहा था कि आप बोले ना। मैं मेरे बोलने पे प्रतिबंध है। ये मेरा फंडामेंटल ड्यूटी, मौलिक कर्तव्य है, संप्रभुता की रक्षा करना। अगर कोई आदमी को सत्ता है तो मिलना बोले कर्तव्य है या नहीं है? वो कह रहे हैं आप बोलेंगे नहीं। तो मैंने आप कौन है? बोले मैं सुरक्षा कर्मचारी। तो मैंने सुरक्षा दीजिए, हम पे टिकट है, हमको सीट दीजिए। तो वो भाग गया मैदान छोड़ के। है टीटी की ये तो उम्मीद है कि आप रिजर्वेशन में आ गए तो टीटी जो है रिजर्वेशन से नीचे उतार देता है और पेनाल्टी डालता है और सवारियों की जेब काट लेता है। तो उसकी ये भी जिम्मेदारी है कि हम पर टिकट तो हमको कई जगह थी। जनरल के डिब्बे लगते हैं कम और रिजर्वेशन के लगते हैं ज्यादा। जब जनरल में जगह नहीं मिलती है तो लोग रिजर्वेशन में चले जाते हैं मजबूरी में, तो उन पर पेनाल्टी पड़ती है। उनके कपड़े टीटी लोग उतार लेते हैं और पेनाल्टी भी किस तरीके से लेते हैं कि चुपचाप जेब गरम कर लेते हो, कहते बैठे है। पेनाल्टी दें तो रसीद देना चाहिए नहीं चाहिए? रूल ऑफ लॉ। हम आज़ाद हिंद सरकार के गुप्तचर विभाग नेता सुभाष चंद्र बोस का हूँ। पूरे भारत में हमारी एजेंसियां घूम रही हैं और पूरे ब्रिटिश सरकार का खोज कर रही हैं कि कहाँ कहाँ भ्रष्टाचार हो रहा है। जय हिंद, जय सुभाष। ठीक, धन्यवाद।